Hi guys, welcome back to my channel. Today we will be discussing Schilder's objectives of shaping and cleaning of the root canal system. So let's begin the video. There are two objectives of Schilder. One is mechanical and the other is biological. So let's begin with the mechanical objective. One is mechanical objective and the other is biological. There are 5 mechanical objectives and there are 4 biological objectives. Now starting with the first mechanical objective. The first mechanical objective is the root canal should have a continuous tapering conical shape. That is, the shape of the root canal should be continuous, it should be tapering and it should be conical in shape. Like we all know it that suppose this is a root, okay? So how should be the root canal? It should be like this. Now you can see that it is continuous, that whenever we shape a root canal, we should shape the root canal in such a way that it is continuous. There should be no rough areas or irregular areas in this root canal system. It should be in a very continuous manner. It should be tapering. As you can see, here it is wide, but here it has tapered. It has the tapering is there. So this is the tapered and it is conical in shape. Cone shape jo hoti hai, bilkul usi tarah se hai ye. So the first mechanical objective is continuous tapering and conical shape of the root canal. Now coming to the second mechanical objective. What does the second mechanical objective say? It says that the root canal system should be given the shape, or it should be prepared in such a way that there should be the quality of flow. Quality of flow rehna chahiye hamare root canal system ki preparation mein. Quality of flow se hum kya samjhte hain? Quality of फ्लो का मतलब ये हुआ कि जब हम बीएमपी हमने कर लिया, डेट इज जब हमने बायोमैकेनिकल प्रिपरेशन हमारा कंप्लीट हो गया, देन वी विल गो फॉर ऑब्चुरेशन. सो वेन एवर वी ऑब्चुरेट ए कनाल विथ गटा पर्चा, वेदर इट इज द वार्म कंडेंसेशन टेक्निक और इट्स द लेटरल कंडेंसेशन टेक्निक और एनी अदर टेक्निक विच यू यूज फॉर ऑब्चुरेशन, सो द गटा पर्चा शुड फ्लो अगेंस्ट द वॉल्स विदाउट एनी काइंड ऑफ रेजिस्टेंस. That is, when we place the gutta percha in the canal and when we condense, when we obturate the canal with the GP, तो GP को जो है बिल्कुल अगेंस्ट जो वॉल रहेगा हमारे रूट कैनाल सिस्टम, ये जो हमारा रूट कैनाल सिस्टम का जो वॉल है यहाँ पे बिल्कुल ऐसे एकदम बिल्कुल बिना रेजिस्टेंस के ये फ्लो करना चाहिए और इसमें फिट हो जाना चाहिए. सो दिस इज वॉट इट मीन्स बाय द क्वालिटी ऑफ फ्लो. सो देयर शुड बी द क्वालिटी ऑफ फ्लो इन द रूट कैनाल सिस्टम. इट शुड बी प्रिपेयर्ड इन सच अ वे दैट द रूट कैनाल सिस्टम हैज द क्वालिटी ऑफ फ्लो, दैट इज द जीपी विच वी यूज फॉर ऑब्चुरेशन. इट शुड फ्लो वेरी नाइसली विदाउट एनी रेजिस्टेंस इन द रूट कैनाल सिस्टम. नाउ मूविंग ऑन टू द थर्ड मैकेनिकल ऑब्जेक्टिव. The third mechanical objective is that the diameter here, this is the coronal area and this is the apical area. Coronally, the diameter of the root canal system should be widest, okay, and it should be narrowest at the apical area. Okay, this is what it says in the third objective, that is coronally जो हमारा diameter है वो widest होना चाहिए और एपाइकली जो है हमारा नैरोएस्ट होना चाहिए. देखिए, अगर ये वाइडेस्ट रहेगा कोरोनली तभी जाकर के हमारा और नैरो रहेगा एपाइकली, तभी जाके हमें ये फर्स्ट ऑब्जेक्टिव हम अचीव कर पाएंगे, तभी जाके हमें टेपरिंग टेपर मिलेगी, तभी हमें जाके कोनिकल शेप मिलेगा. अगर ये बिल्कुल एकदम ब्लंट वे में ऐसे हम प्रिपेयर कर देंगे, बिल्कुल इस तरीके से हम प्रिपेयर कर देंगे रूट कैनाल, तो फिर हमारे कोई ऑब्जेक्टिव्स फ्लो ये नहीं करेंगे, कोई ऑब्जेक्टिव जो है हमारा फुलफिल नहीं होगा, ना ही हमारा टेपरिंग आएगा, ना हमारा कोनिकल शेप आएगा, ना ही हमारा कोरोनली वाइडेस्ट एपाइकली नैरो. कोरोनली वाइडेस्ट तो हो जाएगा बट एपाइकली भी हमारा वाइडेस्ट हो जाएगा, जो हमें नहीं करना है. और हमारा जो क्वालिटी ऑफ फ्लो है ये भी हम अचीव नहीं कर पाएंगे. क्यों? ये क्या होता है कि जब कोरोनली वाइड रहता है और एपाइकली जो नैरो रहता है, तो जब हम जीपी इसमें डालेंगे ऑब्चुरेशन के टाइम, तो जीपी बिल्कुल आराम से यहाँ पे झट से फ्लो करके बहुत ही इजिली फ्लो कर सकता है, बट हियर जो डायमीटर क्योंकि बिल्कुल लगभग बराबर है तो उतने अच्छे से नहीं फ्लो कर पाएगी जीपी, ना ही स्नगली फिट देगा. जो हमने जब भी हमने एंडो पढ़ा होगा और ऑब्चुरेशन हमने पढ़ा है या फिर
जब भी हम रूट केनाल के बारे में पढ़ते हैं वी आर वेरी फेमिलियर विद दिस टर्म स्नग. ओके, सो ये जो हमारा ये जो स्नगली फिट हम कहते हैं ये हमारा कब आएगा, जब हमारे पास टेपरिंग रहेगी हमारे रूट केनाल सिस्टम में. सो दिस इज द थर्ड ऑब्जेक्टिव. नाउ कमिंग टू द फोर्थ ऑब्जेक्टिव, शुड शेप एंड क्लीन द केनाल विदाउट ट्रांसपोर्टिंग द अपाइकल फोरामिन. इसका मतलब क्या हुआ कि हमें कनाल को इस तरीके से शेप करना है और क्लीन करना है कि हमें जो है अपाइकल फोरामिन को ट्रांसपोर्ट नहीं करना है. व्हाट डू यू मीन बाय ट्रांसपोर्टेशन ऑफ अपाइकल फोरामिन? सो नॉट ट्रांसपोर्टिंग अपाइकल फोरामिन. जो रूट केनाल्स होते हैं ये इस तरीके से ही होते हैं, ये इस तरीके से इनका मॉर्फोलॉजी ही होता है कि अपाइकल एरिया में जो होती है हमारी कॉन्स्ट्रक्शन प्रेजेंट होती है. मतलब अपाइकल एरिया में जो डायमीटर होता है, डायमीटर ये काफी स्मॉल रहता है एज कम्पेयर टू द कोरोनल एरिया के डायमीटर से. ठीक है, तो हमें बेसिकली हमारे ऑब्जेक्टिव क्यों है कि हमारा जो हम जिस तरीके से रूट केनाल को शेप कर रहे हैं, क्लीन कर रहे हैं, वो हमें मॉर्फोलॉजिकल जैसा हमारा शेप है रूट केनाल का हमें वैसा ही रखना है, हमें कोई चेंजेस नहीं लाने. अगर ये कोरोनली हमारे मॉर्फोलॉजिकली हमारे दांत में कोरोनली चौड़ा रहता है, वाइड रहता है और नीचे नैरो रहता है, पतला सा रहता है, तो हमें ऐसा कुछ अलग सा करके इसे चौड़ा सा नहीं बना देना है. हमें बिल्कुल वही मॉर्फोलॉजी ही हमें मेंटेन रखनी है रूट केनाल की, और उसी मॉर्फोलॉजी को मेंटेन करते हुए हमें उसे शेप करना है. तो जब हम शेप करेंगे तो हम इतना एकदम ओवर, कई बार क्या होता है हम ओवर एक्साइटेड होकर के बहुत ही बिल्कुल बड़ी स्पीड से, बड़ी एकदम एक्साइटेड स्टेट में हम फाइलिंग करते हैं और हम जो है अपाइकल एरिया के बियॉन्ड जाते हैं. हमारी जो फाइलें होती हैं द फाइल्स गो बियॉन्ड द अपाइकल फोरामेन, विच इज नॉट अ गुड थिंग. Because what happens is whenever your file goes beyond the apical goes beyond this apical foramen, so whenever you place a GP, it will go beyond the foramen. There will be no snugly fit, which is very much needed, which is very important for a proper obturation. तो क्या होगा, हमें यही कह रहा है हमारा fourth object, not transport the apical foramen. हमें apical foramen को transport नहीं करना, that is we do not have to go beyond the apical foramen. We have to keep our file over here and not here. The end of the file should be here, not here. Okay, now moving on to the last mechanical objective. The last mechanical objective is should keep the apical foramen as small as practical. That is apical foramen as small इससे हमने क्या समझा, मतलब ये बिल्कुल फोर्थ को फॉलो कर रहे हैं. हमें अपाइकल हमारा जैसे हमने जो स्टार्टिंग से हम पढ़ रहे हैं कि हमारा अपाइकल जो नैरोवेस्ट होना चाहिए, हमें अपाइकल फोरामेन के बाहर नहीं जाना है. तो जब हम स्मॉल रखेंगे अपाइकल फोरामेन को तभी तो हम बाहर नहीं जाएंगे, हम बाहर नहीं जाएंगे तभी हमारा अपाइकल फोरामेन स्मॉल रहेगा. स्मॉल क्यों रहेगा, क्योंकि हमारा अपाइकल एरिया जो है वो ऑलरेडी नैरो है, तो हमें नैरो ही रखना है, हमें इसे बड़ा नहीं करना है, हमें उसे इनलार्ज करना है. बट उतना इनलार्ज करना है जितने में हमारा जो जीपी है वो अंदर ही रह सके, जितने में हम ट्रांसपोर्ट ना करें अपाइकल फोरामेन को. तो जितना प्रैक्टिकली पॉसिबल है उतना हमें इसे स्मॉल रखना है, ना हम इसे बहुत वाइड रखना है, ना हमें इसे बहुत ही स्मॉल रखना है कि हमारा जो वर्किंग लेंथ है वही शॉर्ट हो जाए. ना हमें सो वर्किंग लेंथ शुड नीदर बी शॉर्ट एंड शुड नॉट गो बियॉन्ड द केनाल. So this was all the five mechanical objectives. Now we will move on to the biological objectives. There are four biological objectives. We will study one by one. So the first biological objective is confinement of instrumentation to the roots themselves. इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो फाइल रहेगा, जो हमारा इंस्ट्रूमेंट रहेगा जो हम यूज करते हैं एंडोडोंटिक फाइल इन बीएमपी, उसे हमें रूट के ही अंदर रखना है, रूट केनाल के ही अंदर रखना है, हमें उसे कहीं बाहर नहीं ले जाना है. जैसे कि ये है हमारा केनाल, ठीक है, हम इसमें केनाल में हम अपनी फाइल डाल रहे हैं, ठीक, दिस इज अ फाइल. तो ये जो हमारी फाइल है ये हमें इस रूट केनाल के अंदर रखनी है, हमें इसे बियॉन्ड नहीं लेके जाना है, हमें यहां पर किसी भी, हमें यहां से नहीं लेके जाना है, हमें यहां से नहीं लेके जाना है, यहां से नहीं लेके जाना है, हमें रूट केनाल के अंदर ही रखना है. अगर हम अपने इस ऑब्जेक्टिव को फॉलो करेंगे और अगर हम अपने इस फाइल को रूट केनाल के अंदर ही रखेंगे तो
फिर हमारा ना कोई लेज बनेगा, ना एल्बो क्रिएट होगा, ना जिप बनेगा, और जितने भी परफोरेशन, फर्केशन इन्वॉल्वमेंट, जितना भी हमारा प्रोसीजरल एरर्स है जो हम करते हैं, वो हम नहीं करेंगे. सो व्हाट इट सेज इज दैट द फाइल शुड रिमेन इन द कन्फाइनमेंट ऑफ द रूट कैनाल एंड इट शुड नेवर गो बियॉन्ड दिस रूट कैनाल. नाउ द सेकेंड ऑब्जेक्टिव इज ensuring that the necrotic debris are not forced beyond the foramen. इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम फाइलिंग कर रहे हों तो हमें ओवर एक्साइटेड होकर के पूरा पुश करके इतना वाइड हम कर देंगे, एकदम बिल्कुल ओवर एक्साइटेड होकर हम इतना वाइड कर देंगे अपाइकल फोरमेन को, ये वाइड हो जाएगा और जितना नेक्रोटिक डेब्रिस होगा वो फाइल में लॉज होकर के बाहर निकलने की जगह वो बिल्कुल हम पुश करते रहेंगे. एक तो हमने वाइड कर दिया कैनाल को, सेकेंड थिंग हम क्या कर रहे हैं, एकदम बिल्कुल ओवर एक्साइटेड स्टेट में हम फाइलिंग करे जा रहे हैं और जितना भी नेक्रोटिक डेब्रिस है उसे बाहर लाने की जगह हम उसे बियॉन्ड द अपाइकल फोरमेन कर रहे हैं. तो हम इन्फेक्शन को रिमूव करने की जगह हम उसे और इन डेप्थ डाल रहे हैं, तो हमारा एंडोडोंटिक फेलियर होना ही है. सो वी शुड नेवर फोर्स द नेक्रोटिक डेब्रिस बियॉन्ड द फोरमेन. हम कैसे अचीव कर सकते हैं, हमें कॉपियस इरिगेशन की जरूरत पड़ेगी, हमें फाइल को बिल्कुल केयरफुली हमें फाइलिंग करनी है, हमें अपना अपाइकल फोरमेन एज स्मॉल एज प्रैक्टिकल, ये जो हमारा फिफ्थ ऑब्जेक्टिव था मैकेनिकल ऑब्जेक्टिव, इसे फॉलो करना होगा, तो हमारा नेक्रोटिक डेब्रिस बाहर जाएगा ही नहीं फोरमेन के. Now the third objective. The third objective is removal of all tissues from the root canal space. ठीक है, removal of debris. Removal of all debris from the root canal space. तो हमारा ये ऑब्जेक्टिव ही है, ये हमारा, हम आखिर बीएमबी क्यों कर रहे हैं, हम क्लीनिंग क्यों कर रहे हैं, ताकि जो इन्फेक्शन हमारे रूट केनाल एरिया में जो पल्प में है हम उस इन्फेक्शन को रिमूव करके हम पेशेंट को फ्री कर रहे हैं इन्फेक्शन से. सो हमारा जो भी डेब्रिस है रूट केनाल स्पेस में, वो सारे के सारे डेब्रिस को और टिश्यूज को, डेब्रिस एंड टिश्यूज, इन सबको हमें रिमूव करना है. इन्फेक्टेड एरियाज, इन्फेक्टेड टिश्यूज एंड ऑल दीज डेब्रिस, इन सबको हमें वहां से निकाल देना है. ये हम कॉपियस इरिगेशन जब हम करेंगे, कंटिन्यूस रिकैपिचुलेशन करेंगे, तो फिर इस तरीके से हम सारे डेब्रिस को और सारे डेड टिश्यूज को, इन्फेक्टेड टिश्यूज को रिमूव कर पाएंगे, एंड देन द टीथ विल बी फ्री ऑफ एनी इन्फेक्शन. नाउ दिस इज द लास्ट ऑब्जेक्टिव ऑफ शिल्डर. That is creation of sufficient space for optimal obturation of the radicular space. That is sufficient space. Sufficient space for what? For obturation. क्या हुआ कि जब हम रूट कैनाल शेप कर रहे हों तो हमें इतना भी पतला अपने रूट कैनाल को नहीं रखना है कि जब हम प्रॉपरली ऑब्चुरेट ही ना कर पाए, हम वर्किंग लेंथ तक ना पहुंच पाए, हमारा शॉर्ट हो जाए. करना है कि हमें इतनी ज्यादा हमने फाइलिंग कर दी और इतना ज्यादा हमने टिश्यूज को रिमूव कर दिया कि कैनाल बहुत ही वाइड हो गया. सो वी शुड नॉट कीप द रूट कैनाल इधर टू थिन और टू वाइड, इधर टू नैरो और टू वाइड. वी शुड क्रिएट अ सफिशियंट स्पेस, दैट मच स्पेस. हाउ मच सफिशियंट स्पेस? सो दैट वी कैन go for optimal obturation of the radicular space. So, इससे हम optimal obturation करेंगे तो हमारे teeth को एक sufficient strength मिलेगी. Okay, that's why we need to create a sufficient space for optimal obturation. Hence, the teeth in result gets the strength which it requires to masticate or to perform other activities. This was all about Schilder's objectives. I hope you like this video, and if you do, so don't forget to hit the like button and please do share and subscribe to my channel. Thank you for watching my video. I'll be uploading new videos very soon. Bye-bye.